अपना लाइफ सही है, सबका लाइफ सही है, जिंदगी को सही तौर पे जीने वाला चाहिए। जो भी बात बोला मैंने सब बात सही है, छोड़ दूंगा तेको ऐसा खुद शॉट नहीं है। दूसरे के प्यार में गिरने से तुझे बचा रहा हूँ, सब मुझे भाव दे रही फिर भी सबको हटा रहा हूँ। तेरे बारे में सबको अच्छी बातें बता रहा हूँ, तेरे लिए मम्मी डैडी को मैं घर पे मना रहा हूँ। वजन मेरी थोड़ी घटा रहा हूँ, तुझे लीन बॉडी पसंद है, मैं हेल्दी खाने चबा रहा हूँ। सुनने में आया है तू लंदन में रहती है, अब भी जाके पहली टिकट कटा रहा हूँ।